जय हिंद दोस्तों। भाई काम काम करने से क्या मिलता है? मेहनत, घंटा, मजा। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? ये क्या है? भाई तू मार ले इसको, तू मार ले। ये कहाँ पर गया भाई मैं? अबे काले कबूतर छोड़ दे, नहीं तुझे बता वो भी टूट जाएगा। बात तो सही है। भाई मुझे इस काम को करने के लिए महीने की कोई 1000 भी देना तो मैं मान जाऊं। भाई जिसको जिसको ये काम करना है कमेंट में लिखे यस, भाई मैं जॉब दिलवा दूंगा।